दोस्तों देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर अब हम लोग आज खेत लेवल करने आए हैं और यहाँ पर छोटे छोटे झाड़ी झंकाड़ी को हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं और भी आपको चल के दिखा रहा हूँ। देखिए किस तरीके से झाड़ झंकाड़ियों को यहाँ पे साफ किया जा रहा है दोस्तों। भी आपको देखने को मिलेगा, मेरे साथ बने रहिएगा वीडियो पे। ठीक है भैया, और सब बढ़िया। JCB 3dx का पावर।